तक की एम्पलीट्यूड विल बी मेजर्ड इन मीटर ओनली. आर यू क्लियर व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? समझे? यस मैम. यस. सो दैट इज व्हाई आई टोल्ड यू, आई पॉइंट आउट क्योंकि भाई जब एम्पलीट्यूड तो हमेशा मीटर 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 ही सुना है, तो यहाँ पर मीटर पर सेकंड कैसे आ गया? तो एम्पलीट्यूड का रेशियो. सो द आंसर इज आप किसका एम्पलीट्यूड देख रहे हो वो मैटर करता है. ओके. जिसका भी एम्पलीट्यूड देख रहे हो उसकी यूनिट अकॉर्डिंगली चेंज होती है और उस हिसाब से फिर उनके रेशियोज निकलते हैं. होप यू पीपल आर क्लियर व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. सो यहाँ पर ई एंड बी हैव देयर ओन यूनिट्स. And when you divide their units, you will get the answer as meter per second. Are you clear? Yes. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Let's do one sum. एक sum करके लेते हैं जरा. उसके बाद हम लोग reading का पढ़ा के continue करेंगे. Write down the question. लिख रहे हैं ना सब लोग question? Yes, ma'am. Start writing question, students. लिखो. In a free space, there is an electromagnetic wave. In a free space, there is an electromagnetic wave. There is an electromagnetic wave of frequency 28 megahertz. In a free space, there is an electromagnetic wave of frequency 28 megahertz, which is propagating along x direction. Which is propagating along x direction. ठीक है. The amplitude of electric field. The amplitude of electric field is 9.6. volt per meter. The amplitude of electric field is 9.6 volt per meter. And it's And its direction is along y-axis. Sabne likha na? What is the amplitude of electric field? Yes. Sab logon ne likha ye question? Theek hai. What will be the amplitude and direction of magnetic field B? What will be the amplitude and direction of magnetic field B? What will be the amplitude and direction of magnetic field B? Solve and give me the answer. Start solving and give me the answer. Give the magnitude of magnetic, give the amplitude of magnetic field and give me the direction of magnetic field. You should take only 1 to 2 minutes to solve this question. I think so. There's nothing to do in this.
3.2 × 10⁻¹. And what is the direction? Along z-axis. What is the unit? Tesla. Okay. Correct. What about others? Bagi log so rahe hai? Bagi kisi ne solve nahi kiya? Jaldi solve karke do. Do it fast. आपके पास ऊपर फॉर्मूला है वो जस्ट गो थ्रू करना है और कुछ नहीं है. यू हैव टू यूज द फॉर्मूला अबाउट दैट्स ऑल. हमने देखा था ई और बी के बीच में क्या रिलेशन है. ई इज इक्वल्स टू सी टाइम्स ऑफ बी. धन मैम. सो बी विल बी सी. सी वी की वैल्यू को सी की वैल्यू से डिवाइड करना है. दैट्स ऑल यू हैव टू डू. और किसी का आंसर नहीं आया. सब नींद में है. ठीक है. सो द आंसर इज 3.2 × 10⁻¹ टेस्ला. एंड ऑफ कोर्स प्रोपगेशन एक्स एक्सिस के अलोंग है. इलेक्ट्रिक फील्ड वाई एक्सिस के अलोंग है. आपको पता है ई क्रॉस बी. आप ई क्रॉस बी करते हो तो आपको अगर आपको ई क्रॉस बी से प्रोपगेशन मिलता है तो फिर इट्स बेटर कि डायरेक्टली इवन आप डायरेक्टली क्लिक भी कर सकते हो कि यू नो बोथ आर थ्री ऑफ देम आर परपेंडिकुलर. प्रोपगेशन एक्स है. इलेक्ट्रिक फील्ड वाई है तो मैग्नेटिक फील्ड जेड होगा. दैट्स वेरी कॉमन. लेट्स मूव अहेड विद द पार्ट. समवन विल रीड. विराज विल यू रीड. डू यू हैव टेक्स्ट बुक विद यू. Viraj, you are not audible to us. Yes, ma'am. If you are speaking something. Okay, if you have textbook, start reading. You have to read from page number 231 ka last paragraph. In an electromagnetic wave, the magnetic field and electric field wala part. Start reading from there. Page number 231. Yes, ma'am. In an electromagnetic wave, magnetic field and electric field sinusoidally with x. For a wave traveling along x-axis having E bar along y-axis and B bar along z-axis with reference to EY equal to E naught sine kx minus omega t and BZ equal to B naught sine kx minus omega t. Where E naught is amplitude of just electric field. Just look at the equation. Wait, Viraj. Viraj, wait. Just look at the equation on page number 232. Can you see the page number 232 equations? Yes. Whoever is not having textbook, please look into EF. Otherwise, I'll write for you. Wait. Let me set my camera so that I can write for you. Can you people see my page? Students, can you see my page? Yes, yes. Do you remember how we used to write the equations? हमने equation को लिखने का एक तरीका सीखा था. Y is equals to A sine of kx minus omega t. Do you remember this? Yes, yes. Yes. Now this wave, tell me, wave is moving in positive direction or negative direction? Positive direction. ये बीच का minus sign बन जाता है ना. Do you remember this? Yes. Yes. Okay. This is your amplitude. ये आपका amplitude का direction बताता है कौन से direction में है. This is x axis और ये जो x है. Of course, k is the propagation constant. Omega is angular velocity, t is time. K याद है? What is K? K is propagation constant. Do you remember this equation? Yes. मैंने आपको कहा भी था कि इस equation को समझना बहुत जरूरी है.
आप इसको समझोगे तो आपको बहुत सारी जगह पर इसका यूज आएगा, और 12th स्टैंडर्ड में तो एक पूरा चैप्टर ही इसी क्वेश्चन पे बेस्ड है. ओके, आई एक्सप्लेन यू व्हाट इज द मीनिंग ऑफ के. के इज प्रोपगेशन कांस्टेंट. एक्स इज इन विच डायरेक्शन योर वेव इज ट्रेवलिंग. ये प्रोपगेशन डायरेक्शन है कि कौन से डायरेक्शन में मेरा वेव ट्रेवल कर रहा है. ओमेगा इज एंगुलर वेलोसिटी. टी इज टाइम. And y is the direction of amplitude. If you remember, it was something like this. It is moving in positive direction. Propagation is towards x-axis. So propagation का जो direction है वो अंदर लिखा होता है, और उसके amplitude का जो direction है ये वो यहाँ लिखा होता है. Amplitude का direction ना, amplitude नहीं. आप कैलकुलेट करते हो हालांकि कि इसकी वैल्यू हर पॉइंट पे क्या हो बाय यूजिंग दिस इक्वेशन. समझ रहे हो कुछ मैं क्या कह रही हूँ? यस यस. इस पॉइंट पे क्या होगी, इस पॉइंट पे क्या होगी, इस पॉइंट पे क्या होगी. मैंने ये भी बताया था कि दिस इज योर फाइनल डिस्प्लेसमेंट. यस, दिस इज योर फाइनल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. दिस इज योर इनिशियल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. दोनों का सब्ट्रैक्शन करोगे तो आपको रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट मिलेगा. यस. होप यू पीपल रिमेंबर दिस व्हाट आई हैव एक्सप्लेन्ड यू इन योर चैप्टर. दिस इज द एम्पलीट्यूड. समटाइम्स लाइक इफ एक्स इज जीरो एंड देन टाइम इज जीरो, सो यू विल गेट इफ यू आर स्टार्टिंग, इफ यू टॉकिंग अबाउट टी इज इक्वल्स टू जीरो, टाइम टी इज इक्वल्स टू जीरो. अगर आपका वेव फाइनली यहीं पर है अभी भी, तो एक्स भी आपका जीरो हो जाएगा. तो अभी वेव जस्ट शुरू हो रहा है. At time t is equals to zero and x is equals to zero. देखो amplitude यहाँ पे y की value क्या है? Zero. Sine of zero हो जाएगा. Sine of zero is zero. Zero multiply by zero. मतलब अभी आपका भी यहीं पर है. Zero है. So what I'm trying to say. Yes. So ये y, ये जो notation है ये समझाता है कि आपके amplitude का direction क्या है, और इसकी value समझाती है कि उस particular x की value के लिए एक पर्टिकुलर टाइम के लिए इसकी क्या वैल्यू है. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे बात करूं, इफ आई टॉक इट ओवर हियर, अगर मैं यहाँ पे बात करूं, लेट्स टॉक ओवर हियर, मतलब सिंपल सा फंडा है कि ये यहाँ पर 90 डिग्री है. मतलब कहीं ना कहीं इसकी पूरी वैल्यू 90 डिग्री आई हुई है. यस. इन दोनों को सट्रैक्ट करके इसकी पूरी वैल्यू कितनी आई है? 90 डिग्री आई है. 90 डिग्री. आर यू पीपल क्लियर व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? समझ रहे हो? यस. साइन ऑफ 90 क्या होता है? 1 एंड 1 मल्टीप्लाई बाय a विल बी योर एम्पलीट्यूड. मतलब यहां पर y की वैल्यू a के बराबर है. y के का जो मैग्नीट्यूड है वो a के बराबर है. डू योर पीपल रिमेंबर दिस? यस मैम. यस मैम. थोड़ा सी हो सकता है आप लोग भूल गए हो, बहुत पीछे पड़ा था, मे भी आप लोगों के दिमाग में नहीं आ रहा, बट मैं एक बेसिक चीज है आपको बस रिवाइज करवा रही हूँ. हालांकि जब हम 12th में पढ़ेंगे, मैं वापस इस वेव की इक्वेशन पे बहुत अच्छे से फोकस करने वाली हूँ कि आपको समझे कि वेव की इक्वेशन लिखी कैसे गई है. बस फिलहाल ये समझ जाओ ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट देता है. साइन इसलिए क्योंकि साइन वेव को फॉलो कर रहा है, साइन फंक्शन को फॉलो कर रहा है, और एम्पलीट्यूड मल्टीप्लाइड बाय साइन फंक्शन विल गिव यू द वैल्यू ऑफ वाई ओवर देयर. That's all. This is how it goes. Now, ये चीज तो समझ गई, जो अंदर लिखा है उस डायरेक्शन में प्रोपगेशन होता है. ये क्लियर है? Yes. जो लोग 11th में नहीं थे यहाँ पर, मैं उनको बोल रही हूँ कि जो अंदर इक्वेशन लिखा होता है ना बच्चों, दिस इक्वेशन, ये इक्वेशन आपको बताता है कि आपका वेव कौन से डायरेक्शन में प्रोपगेट कर रहा है, कौन से डायरेक्शन में मूव कर रहा है. और ये वाला जो नोटेशन है ये बताता है कि एम्पलीट्यूड का डायरेक्शन कौन से डायरेक्शन में. देखो यहाँ पर ये एक्स में मूव कर रहा है तो अंदर एक्स लिखा है, और इसका एम्पलीट्यूड वाई डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रहा है, तो इसलिए यहाँ पर वाई नोटेशन से रिप्रेजेंट किया है. इतना समझा जो 11th में नहीं थे या जो थे भी उन सबको? एक्सप्लेनेशन वॉज स्पेसिफिकली फॉर दोज पीपल हु आर न्यू एडमिशन टू द क्लास. अगर आप लोगों को नहीं पता है तो आप लोग फिलहाल के लिए इतना ही समझो कि ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन देता है, और जो ये बाहर लिखता है ये डायरेक्शन ऑफ वाइब्रेशन के बारे में समझाता है.
ठीक है, समझा सबको? ये हमारा एम्पलीट्यूड होता है, ये हमारा प्रोपगेशन कांस्टेंट होता है. अब ये पॉजिटिव डायरेक्शन में चल रहा है, उसके लिए आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि अंदर अगर नेगेटिव आया तो मतलब पॉजिटिव चल रहा है, और अंदर अगर पॉजिटिव आया तो नेगेटिव चल रहा है. ये कैसे क्या ये मैं ट्वेल्थ में समझाऊंगी, फिलहाल आप लोगों को सिर्फ इतना याद रखना है. ओके, नाउ इतनी सारी चीजें मैंने क्यों वापस से रिवाइज की, क्योंकि आप लोगों को एग्जाम्स में लोग इलेक्ट्रिक फील्ड देंगे या मैग्नेटिक फील्ड देंगे और बोलेंगे कि फाइंड आउट कि ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये कौन से डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रहा है और कौन से डायरेक्शन में प्रोपगेट कर रहा है. फॉर एग्जाम्पल, लेट्स राइट द इक्वेशन. EY is equals to E naught sine of KX minus omega t. अगर आप इस इक्वेशन को देखोगे, आपको वो ऐसे क्वेश्चन एंट्रेंस में आते हैं या MCQs में आते हैं. Just look at the equation and find out in which direction your wave is propagating and in which direction your electric field is vibrating. Give the answer, बच्चों. और वाई डायरेक्शन में क्या हो रहा है? अगर मैं इस चीज को देखकर बच्चों में ये बोलूं कि मुझे ना इसी तरीके से, हालांकि उसके लिए एक फॉर्मूला है टू कैलकुलेट द मैग्नेटिक फील्ड, बट स्टिल अगर मैं आपको बोलूं कि बच्चों मुझे किसी तरीके से ना इसी के हेल्प से इसी का मैग्नेटिक फील्ड निकाल कर दे, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड का एम्पलीट्यूड, सारी चीजें, क्या करो? MBZ equals to B naught sine KX minus omega t. Yes. समझा सबको क्या हुआ? Propagation तो उसी direction में होगा magnetic field का भी, है ना? Yes. But यहाँ पर electric field अगर y direction में था, perpendicular, तो magnetic field z direction में होगा, क्योंकि ये तीनों एक दूसरे को perpendicular होता ना. प्रोपोगेशन एक्स डायरेक्शन में हो रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड वाई डायरेक्शन में है, तो बच्ची कौन सी डायरेक्शन? जेड डायरेक्शन, जिसमें आपका मैग्नेटिक फील्ड एग्जिस्ट करेगा. समझे व्हाट आई सेड? यस यस. सो एनीवेज, कन्वर्जन डायरेक्टली ऐसे नहीं होता, आप लोगों को कुछ और भी स्टेप्स फॉलो करने होते हैं, तो वो मैं आपको जब, या तो जब हम एंट्रेंस पढ़ेंगे तब मैं आपको सिखाऊंगी, या तो जहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी वहां सिखाऊंगी, अभी नहीं, अभी वो थोड़ा सा अपर लेवल का है, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, बट स्टिल अभी वो समझाना, क्योंकि बहुत से बच्चों को बहुत कुछ नहीं आता है, तो जब हम एंट्रेंस पढ़ेंगे तो कुछ चीजों पे फोकस करने के बाद हम उस चीज पे पढ़ेंगे. ओके, ठीक है. फिलहाल सिर्फ आपको ये डायरेक्शन पहचानने आना जरूरी है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. मिस, बीजेड एक डायरेक्शन में कैसे प्रोपोगेट कर रहा बता बेटा? ये दोनों, ये तुम्हारा इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है, ये वाइब्रेट हुआ, अब मैग्नेटिक फील्ड बना लो, कौन सा डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन दिख रहा है? मैग्नेटिक फील्ड जेड डायरेक्शन में वाइब्रेट हो रहा है. यस यस. और उसका प्रोपगेशन देखो कौन से डायरेक्शन में हो रहा है? एक्स एक्स. यस, सो दिस इज आवर इट. मींस जेड डायरेक्शन में भी हो सकता है ना बेटा? जेड डायरेक्शन में तो वो वाइब्रेट कर रहा है ना, प्रोपगेट कहां कर रहा है वो जेड डायरेक्शन? ये देखो. Yes. See, propagation, जिस डायरेक्शन में E का प्रोपगेशन होगा, ये बात समझो आप कि प्रोपगेशन और वाइब्रेशन में क्या डिफरेंस है. वाइब्रेशन मतलब दिस पार्ट, ये वाला पार्ट, एक ही जगह पे मूवमेंट होना, दिस इज वाइब्रेशन, और वाइब्रेशन कर करके आगे बढ़ना, दिस इज योर प्रोपगेशन. तो इसका वाइब्रेशन कहाँ हो रहा है? ऐसा ऊपर नीचे की तरफ हो रहा है. और प्रोपगेशन कहाँ हो रहा है? आगे की तरफ हो रहा है.
सो दिस इज द डायरेक्शन, तभी तो आप इसको ट्रांसवर्स वेव बोल पाओगे, देन इट इज नोन एज ट्रांसवर्स वेव. नो समझ में आ रहा है मैडम से? यस. तो ई और बी दोनों प्रोपगेट एक ही डायरेक्शन में करते हैं, पर दोनों का वाइब्रेशन अलग अलग डायरेक्शंस में होता है, समझा? और अगर आप ई का, बी का और प्रोपगेशन का डायरेक्शन देखोगे तो तीनों एक दूसरे से परपेंडिकुलर होते हैं. ये कैरेक्टरिस्टिक है वेव की, समझे? Yes. Yes. और ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ कि दे आर ऑलवेज इन फेस. मतलब अगर ई बनना शुरू हो गया तो बी भी तुरंत बनना ही शुरू हो जाता है. मतलब एंगल का डिफरेंस नहीं मिलेगा आपको, पर एम्पलीट्यूड का डिफरेंस मिलेगा. ई का एम्पलीट्यूड बी से काफी बड़ा होता है. याद है आपको ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स? यस यस. सो ई डोमिनेटिंग होता है, ई के हिसाब से पूरा वेव बिहेव करता है. बट दोनों का, दोनों इन फेज होता है, मतलब दोनों एक ही टाइम पे स्टार्ट होता है, तो दोनों के बीच में एंगल आउट ऑफ फेज कभी नहीं होता कि एक अभी पूरा, एक ने पूरा वेव कंप्लीट कर लिया तो दूसरा अभी जस्ट बन रहा है, तो ये वाली कंडीशन कभी नहीं आती. और जितना, जितनी क्वांटिटी ई की होगी, अगर 10 लेट्स से 10 क्रस्ट एंड ट्रफ, क्रस्ट एंड ट्रफ ई ने बना लिए, तो बी ने भी उतने ही बना लिए हो, क्योंकि दोनों एक ही साथ शुरू होते हैं, कोई भी लैग नहीं करता एक दूसरे से. समझ में आ रहा है? व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, समझा आपको एवरीवन? यस यस. ठीक है, लेट्स मूव अहेड. Viraj, start reading. Where E naught is amplitude of electric field, EY and V naught is the amplitude of magnetic field induction. BZ, K is equal to 2 pi upon lambda is propagation constant and lambda is wavelength of wave. Omega is equal to 2 pi nu is angular frequency of oscillation, mu being the frequency of the wave. Both the electric and magnetic fields attain their maximum values at the same time and at the same point in space. That is, E bar and B bar oscillate in phase with same frequency. Samjha? That electric field and magnetic field are always in phase. They are never out of phase. जहाँ पर E maximum होगा वहीं पर B भी maximum होगा. हो सकता है कि E की value B से बहुत ज्यादा होती है. That is something like this. Like if I draw the wave. Propagate x direction में कर रहा है. This is y direction और बाहर की तरफ z लेती हूँ. ये आपका ई है, बी भी तुरंत बनना शुरू हो जाएगा, बट बी का जो एम्पलीट्यूड है दैट विल बी स्मॉलर. बट जहां पर, जिस पॉइंट पर ई, ये बी है ये ई है, जिस पॉइंट पर ई मैक्सिमम होगा उसी पॉइंट पर बी भी मैक्सिमम होगा, बट और उनका जो एम्पलीट्यूड का वैल्यू है B थोड़ा E से छोटा होगा. और कितना छोटा होगा आपको रिलेशन पता है कि E is equals to C times of B. Do you people remember this? Yes. So, दोनों साथ में शुरू होंगे, हमेशा इनका एंगल साथ में चलेगा. डिफरेंस सिर्फ इतना ही है कि E का एम्पलीट्यूड का वैल्यू B के एम्पलीट्यूड से ज्यादा होगा, दैट्स ऑल. और E जो होता है ये डोमिनेंट होता है, इसीलिए इसको लाइट वेक्टर के नाम से जानते हैं, क्योंकि पूरा लाइट इसी इलेक्ट्रिक फील्ड के बिहेवियर पे काम करता है. जो चेंजेस इलेक्ट्रिक फील्ड में करोगे वो चेंजेस ओवरऑल देखने के लिए मिलेगा. समझ में आ रहा है मैं क्या कह रही हूँ? समझा एवरीवन? ठीक है. यहाँ तक आपका चैप्टर का जो समझने वाला पार्ट था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रिगार्डिंग, की कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की, उसको हम लिखते किस तरीके से है, जैसे कि अभी हमने बताया कि EY इज इक्वल्स टू E नॉट साइन ऑफ kx माइनस ओमेगा t, जिसमें e नॉट मेरा एम्पलीट्यूड होता है, साइन इज अ फंक्शन, x इज इन विच डायरेक्शन इट इज प्रोपगेटिंग, टेस टाइम, दिस टोटल इज एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. ये पूरा इक्वेशन कैसे आया ये हमने पीछे पढ़ा हुआ है वेव में. ये वाई ये बताता है कि उसका, इस इलेक्ट्रिक फील्ड का वाइब्रेशन डायरेक्शन कौन सा है. समझा ये पार्ट? सो एनी ऑफ द वे, वन पार्ट ऑफ द चैप्टर इज ओवर, कि हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कैसे बना सकते हैं चार्ज को एक्सेलरेट कर. हमने मैक्सवेल के चार इक्वेशंस पढ़े, कि मैक्सवेल के चार इक्वेशन है, एक है इलेक्ट्रोस्टैटिक लॉ, इलेक्ट्रोस्टैटिक लॉ दैट इज गॉस लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक, मैग्नेटोस्टैटिक लॉ दैट इज गॉस लॉ ऑफ मैग्नेटोस्टैटिक्स, जिसमें उसने ये बोला है कि भाई
मैग्नेट्स कभी मोनो मोनोपोल में एग्जिस्ट नहीं करते, जैसे चार्जेस मोनोपोल में एग्जिस्ट करते हैं। फिर उसके बाद हमने फैराडेज लॉ देखा, E=-dΦ/dt, जो ये बताता है कि अगर मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स चेंज हो रही है, मतलब फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, तो वो करंट को इंट्रोड्यूस करता है, ईएमएफ को इंट्रोड्यूस करता है। उसके बाद हमने पढ़ा जो लास्ट वन था, दैट वाज योर एम्पियर्स, मैक्सवेल्स करेक्शन इन एम्पियर्स लॉ। और मैक्सवेल ने ये बोला था कि भाई मैग्नेटिक फील्ड सिर्फ करंट के रहने से नहीं बनता, अगर किसी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज हो रही है तो वो एक नए टाइप के करंट को जनरेट करती है जिसको हम डिस्प्लेसमेंट करंट बोलते हैं, और वो डिस्प्लेसमेंट करंट भी कुछ अमाउंट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड बनाकर देती है। होप यू पीपल रिमेम्बर व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, समझा? उसके बाद हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की बहुत सारी प्रॉपर्टीज पढ़ी। समझ में आ रहा है व्हाट आई एम सेड, व्हाट आई एम सेइंग? यस। हियर योर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का जो अंडरस्टैंडिंग पार्ट था वो खत्म हुआ, अब पूरा थ्योरी स्टार्ट होगा, एवरीथिंग विल बी थ्योरी। ओके, सो लेट्स मूव अहेड, गो अहेड विद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। ओके, बिफोर गोइंग अहेड विद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, आपको पता है कि सी आपकी आईज जो है वो एक रेंज में ही कलर्स को देख पाती है, वेव्स को देख पाती है, मतलब अगर आप किसी चीज को देख पा रहे हो तो वो विजिबल रेंज में एग्जिस्ट करता है। ये बात आपने बेसिक स्टैंडर्ड्स में भी, लोअर स्टैंडर्ड्स में भी पढ़ी है, इट इज समथिंग अबाउट 300 नैनोमीटर्स, एक्चुअली 400 नैनोमीटर्स टू 700 नैनोमीटर्स के वेवलेंथ को ही हम लोग देख पाते हैं, इससे नीचे और इससे ऊपर के वेव्स हम नहीं देख पाते। डू यू पीपल नो दिस, आपको पता है ये बात? यस यस। और यहीं से कलर स्टार्ट होता है, ये रेंज में यू हैव अ कॉम्बिनेशन ऑफ कलर्स, ओके, जिसको आप देख पाते हो। अगर आप इससे नीचे जाओगे या आप उससे ऊपर जाओगे तो आप नहीं देख सकते ऐसे वेव। सो दिस 400 नैनोमीटर एंड 700 नैनोमीटर इज द लैम्बडा वैल्यू, दैट इज योर वेवलेंथ। 400 नैनोमीटर टू 700 नैनोमीटर, ये जो हम प्रॉपर्टी बोल रहे हैं ये वेवलेंथ है, लैम्बडा। होप यू पीपल रिमेम्बर व्हाट इज लैम्बडा, याद है ना लैम्बडा क्या है? याद है सबको व्हाट इज लैम्बडा? बोलो बच्चों। यस, दिस इज योर वन लैम्बडा, वन क्रस्ट एंड वन ट्रफ। तो इसकी जो इसका जो साइज है, द साइज ऑफ दिस वेव गिव्स यू द वेवलेंथ। और हम ऐसी वेव देख सकते हैं जिसका लैम्बडा 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर के बीच में एग्जिस्ट करता हो। सबसे ज्यादा वेवलेंथ रेड कलर का होता है, इसके बारे में काफी अच्छे से डिस्कशन हमने किया हुआ है। और सबसे कम किसका होता है बच्चों, बताओ? वायलेट। ओके, सो ये तो वो बात हो गई कि ये वो कलर्स है जिनको आप देख सकते हो। नाउ व्हाट अबाउट अदर वेव्स? सो जिनको आप नहीं देख सकते उनके भी बहुत सारे एप्लीकेशंस हम यूज करते हैं, जैसे कि कुछ एप्लीकेशंस हैं एक्सरेज का यूज करते हैं, आपको पता है, अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज करते हैं हम। डू यू पीपल नो अबाउट ऑल दिस थिंग्स? बीइंग अ साइंस स्टूडेंट यू शुड नो। क्या हम और भी ऐसी वेव्स हैं जिनको हम नहीं देख सकते पर उनका हम बहुत सारा एप्लीकेशंस अपने मेडिकल लाइफ में, रिसर्च लाइफ में यूज करते हैं, ठीक है? सो लेट्स लाइक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, so even this wave you cannot see but still you use it for communication, for telecasting, for broadcasting and many more things ahead. So what we are going to study, we are going to study about electromagnetic spectrum. What is electromagnetic spectrum? Aapka jo ye wave hai na, jaise ki maine bola ki aap sirf 400 से 700 नैनोमीटर के बीच में देख सकते हो, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम क्या करता है, वेव्स को उनकी फ्रीक्वेंसी के हिसाब से सेपरेट कर देता है, और फिर हम हर एक वेव की प्रॉपर्टीज को पढ़ते हैं। फॉर एग्जांपल, इट विल सेपरेट योर वेव फ्रॉम 100 नैनोमीटर टू 200 नैनोमीटर, उसको एक नाम दे देगा कि दिस आर दिस काइंड ऑफ वेव्स, फॉर एग्जांपल कोई भी एक नाम दे देगा वेव का, एंड फिर हम 100 से 200 नैनोमीटर के बीच की वेव के
फ्रीक्वेंसी के बारे में पढ़ेंगे, उसकी प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ेंगे. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेपरेशन इज डिस्ट्रीब्यूशन, ऑर्डरली डिस्ट्रीब्यूशन या क्लासिफिकेशन बोल सकते हो ऑफ ऑल द वेव्स अकॉर्डिंग टू द फ्रीक्वेंसीज. फ्रीक्वेंसी के हिसाब से, जैसे हम लोग नीड्स के हिसाब से, कैसे डब्बे में, इस डब्बे में शक्कर है, इस डब्बे में चाय पत्ती है, इस डब्बे में चावल है, हम अपनी नीड के हिसाब से उसको सेपरेट करके अलग अलग जगहों पर रख देते हैं ना. कि चलो ठीक है, चाय हमारे घर में ज्यादा बनती है तो टी शुगर शुड बी केप्ट इन द फ्रंट ऑफ अस. राइस मॉर्निंग में एक बार बन गया या शाम का एक बार बन गया तो उसको मम्मी थोड़ा साइड में रखती है. ठीक है, वैसे ही ये एक ऑर्डरली डिस्ट्रीब्यूशन है. ये डिस्ट्रीब्यूशन आपको नहीं समझेगा जब आप एंटर करोगे किचन में, पर मम्मी को समझेगा. क्यों? क्योंकि वो डिस्ट्रीब्यूशन मम्मी ने की हुई अकॉर्डिंग टू द प्रॉपर्टीज. कि भाई मुझे किसकी कितनी जरूरत है, किसकी क्या प्रॉपर्टी है, किसको कहाँ पर डालना है, वो एक मैटर है. दैट इज द एप्लीकेशन. फॉर एग्जाम्पल मैं चाय बना रही हूँ तो ऑफकोर्स मैं उसमें नमक नहीं डालूंगी. ये सिंपल सा फंडा है कि उसका एप्लीकेशन वहां पे नहीं लगेगा. ठीक है, वैसे ही वेव्स में ऐसा है कि कुछ फ्रीक्वेंसीज कुछ जगहों पर काम करती है, कुछ फ्रीक्वेंसीज कुछ जगहों पर काम नहीं करती. जैसे कि लेट्स टॉक अबाउट अ कैंसर ट्रीटमेंट. कैंसर ट्रीटमेंट्स में आपके कुछ वेव्स, जिसको रेडिएशन थेरेपी बोला जाता है, कुछ वेव्स को बॉडी पर फेंका जाता है तो वहां पर सारी फ्रीक्वेंसीज काम नहीं कर सकती. आपको एक सेट ऑफ फ्रीक्वेंसीज के साथ काम करना होता है. तो आपको कहाँ पर कौन सी फ्रीक्वेंसी लगानी है उस चीज को जानने के लिए, टू नो अबाउट इट, यू हैव टू नो द डिटेल ऑफ द वेव. कि वो कितना अच्छे से पेनिट्रेट कर सकता है, कितना रिफ्लेक्ट कर सकता है, उसकी क्या प्रॉपर्टीज है. पेनिट्रेट करना मतलब अंदर एंटर करना. ओके, लाइक आई वॉन्ट टू टेक एन एक्सरे ऑफ अ बॉडी, तो मुझे पता होना चाहिए कि कौन सा वेव एक्सरे लेने के लिए ठीक है, कौन सा वेव मेरे बॉडी में जाकर बोन से टकरा कर रिफ्लेक्ट बैक होगा. जो आप एक्सरे शीट देखते हो जिसमें वो व्हाइट कलर के जो भी आपको देखने के लिए मिलता है हल्का सा, जो डॉक्टर्स ऑब्जर्व करते हैं, वो रिफ्लेक्शन होता है एक्सरेस का. ठीक है, तो अगर कहीं पर भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है तो एक्सरेस प्रॉपरली प्रोपगेट हो जाते हैं. तो आपको सिर्फ फिर बोन्स का ही रिफ्लेक्शन एक्सरे शीट में देखने के लिए मिलता है. तो ये सारी चीज है कि हम अगर एक्सरेज भी यूज कर रहे हैं तो एक्सरेज की भी एक वाइड फ्रिक्वेंसी होती है. तो बॉडी कौन सी फ्रिक्वेंसी एक्सरे की झेल सकती है, वो सारी चीजें जानने के लिए हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का क्लासिफिकेशन करते हैं. सो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम इज योर ऑर्डरली डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द वेव्स. की फ्रिक्वेंसी के हिसाब से वेव्स को तोड़ तोड़ कर अलग अलग पार्ट में रख दिया गया है. समझा? और उनकी प्रॉपर्टीज को पढ़ा जाता है और फिर हम लोग डिसाइड करते हैं कि किसका कितना ताकत है और कितना बॉडी पर अप्लाई, कौन सी फ्रीक्वेंसी बॉडी पर अप्लाई करनी चाहिए. अगर पता चला आपकी बॉडी नहीं उतने फ्रीक्वेंसी को झेल सकती है तो फिर डॉक्टर्स आपको वो फ्रीक्वेंसी के वेव्स नहीं पास आउट करते हैं बॉडी पे. आर यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? क्लियर हो रहा है मैं क्या बोल रही हूँ? बच्चों सो गए क्या? नो. So your electromagnetic spectrum is just orderly distribution of the waves. एक दो लोगों को छोड़ के बाकी लोग ऐसे हो गए, मैम आपको जो बोलना है बोलो, हम लोग सुन रहे हैं और नहीं भी सुन रहे तो कोई फर्क नहीं पड़ता. ठीक है चले. अस्मिता are you there? Okay, नहीं. Yes, रिया wait. आपने लास्ट टाइम पढ़ा था ना. रिया पांडे हो लेक्चर में आप? Someone will read apart from Viraj, Asmita, ये लोगों ने कल पढ़ लिया था, शुभम ने भी शायद पढ़ लिया था, जो लोगों ने पढ़ लिया उनको छोड़ के कोई पढ़ो. Start reading. नाम लेके बोलना पड़ेगा क्या? मैम 13.3 पढ़ू ना? एक मिनट. कौन बोल रहा है? वेदांत है क्या? केदार है. ओके. हाँ केदार 13.3 से स्टार्ट करो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम. अच्छा बिफोर गोइंग, रुक जाओ केदार, बिफोर गोइंग अहेड विद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जस्ट लुक एट दिस पार्ट. कैन यू सी द चार्ट? दिख रहा है आपको मेरा कैमरा आपको? यस देखो, जैसे बोला कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम इज एन ऑर्डरली क्लासिफिकेशन ऑफ योर
वेव्स अकॉर्डिंग टू द फ्रीक्वेंसी अकॉर्डिंग टू द वेवलेंथ. कैन यू सी, देखो ये गामा रेज है, इनकी इनका जो फ्रीक्वेंसी है, इनका जो वेवलेंथ है यहाँ से यहाँ तक रेंज करता है. ये एक्स रेज है, इनका फ्रीक्वेंसी यहाँ से, इनका फ्रीक्वेंसी यहाँ से यहाँ तक रेंज करता है. फिर इट कम्स दैट अल्ट्रावायलेट रेज, जिसकी फ्रीक्वेंसी यहाँ से यहाँ तक रेंज करती है. देन विजिबल लाइट जो आप देख सकते हो, यहाँ पर 800 दिया है, यहाँ पे देखो 400 से 800 इनका वेवलेंथ दिया है, और 8 to 4 इनका फ्रीक्वेंसी का रेंज दिया है. फिर इट रेडिएशन, माइक्रोवेवेशन. सो कैन यू सी हाउ इट इज क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ फ्रीक्वेंसी एंड वेवलेंथ. अभी भी कट रही है आवाज. हेलो, स्क्रीन ब्लर हो गया मैम. यस ठीक है, अब आ रही है आवाज. यस यस. अगर आपके पास टेक्स्ट बुक है या पीडीएफ है तो जरा ओपन करो ऑन पेज नंबर 233. ओपन कर लो तो बताओ. yes. जिनके पास पीडीएफ है बच्चों, उनको टाइम लगेगा थोड़ा सा, उनके लिए वेट कर. सब लोग अपने पीडीएफ ओपन कर लो तो फिर बताओ मुझे. यस. सबने ओपन कर लिया पेज? यस मिस. यस. जस्ट लुक एट 233 का चार्ट. कैन यू सी प्रॉपर्टीज ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स? और टेबल विद अ ब्लू कलर. यस. यस. जस्ट लुक एट दैट इज व्हाट आई वाज ट्राइंग टू एक्सप्लेन दैट अकॉर्डिंग टू द फ्रीक्वेंसी योर वेव्स हैव बीन क्लासिफाइड. सो यू कैन सी द फर्स्ट वन दैट इज गामा रेज. इट स्टार्ट्स फ्रॉम गामा रेज एंड एंड्स एट रेडियो वेव्स. Okay, so according to the frequencies, they have given the name as gamma rays, x-rays, ultraviolet rays, visible rays, infrared rays, microwaves and radio waves. The only one which you can see is visible light. Uske alawa aur koi wave aap aankhon se nahi dekh sakte. You can feel it, but you cannot see those waves. Okay, and according to their frequencies, wo body par use kiya jata hai. Like abhi agar aap x-rays dekho, to x-rays ka range hai frequency ka 3 × 10⁻¹⁹ to 1 × 10⁻¹⁶. सो ऐसा नहीं कि पूरे कोई भी एक्सरे बॉडी पे फेंक दिया जाता है, एक कन्फाइंड फ्रीक्वेंसी फेंकी जाती है जो बॉडी झेल सके. समझ में आया मैंने क्या कहा? समझा बड़े सर? यस. ओके, स्टार्ट रीडिंग केदार. थर्टीन पॉइंट थ्री इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम द ऑर्डरली डिस्ट्रीब्यूटेड sequential argument of electromagnetic wave according to their wavelengths or frequencies in the form of distinct groups have different properties is called electromagnetic spectrum. The properties of different type of electromagnetic waves are given in table 13.1. We briefly defines describes different type of electromagnetic wave in order of decreasing wavelength or increased frequency. Now we are starting with the lowest wavelength. As you can see from the blue sheet, the lowest wavelength is for radio waves. So hum log ne particularly lowest wavelength se property padhna shuru kiya. Mam lowest kyun, highest kyun nahi? Pad sakte ho highest se bhi.
but they have started with lowest. Nothing to worry about it. Okay. So as I said, orderly distribution of waves according to their frequencies and their properties is called as electromagnetic spectrum. Now we will discuss about different kind of waves. Let's move ahead with the first, that is radio waves. Go ahead. Radio waves are produced by accelerated motion of charges in conducting wire. The frequency of wave produced by the circuit depends upon the magnitude of inductance and capacitance. This will be discussed in 12th standard. Thus, by choosing suitable value of inductance and capacitance, radio waves of desired frequency can be produced. Okay. Now, your radio waves can be made with the help of the accelerating charges. मैंने आपको बताया था electromagnetic waves में बहुत सारी waves accelerate charges को accelerate करके बनाई जाती है. अब यहाँ पर main use किया जाता है radio waves को बनाने के लिए capacitance और inductance का. मैंने आपको capacitor के बारे में एक छोटा सा थोड़ा information दिया था. But याद है तो ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है. So just फिलहाल इतना समझ जाओ कि जैसे आपका resistance component होता है वैसे ही capacitance और inductance भी होता है. Okay. कैपेसिटेंस चार्ज स्टोर करता है, इंडक्टेंस एनर्जी स्टोर करने का काम करता है. ये दो काम है इनके. सो इन दोनों के हेल्प से ही रेडियो वेव्स को बनाया जाता है. नाउ इन डिटेल अबाउट कैपेसिटेंस एंड इंडक्टेंस वी विल डिस्कस इन 12th स्टैंडर्ड. सो अभी फिलहाल उसके बारे में बहुत डीप में जाने की जरूरत नहीं है. ओके, गो अहेड. प्रॉपर्टीज, दे हैव वेरी लॉन्ग वेवलेंथ रेंजिंग फ्रॉम ए फ्यू सेंटीमीटर्स ऑफ few hundreds of kilometer. Second property, the frequency range of AM band is 530 kilohertz to 1710 kilohertz. Frequency of wavelength used for TV transmission range from 54 megahertz to 890 megahertz, while those for FM radio band range from 88 megahertz to 108 megahertz. Okay. Do you know what is AM wave? Kabhi suna hai? No. It is amplitude. AM wave is known as amplitude modulated wave. A ka matlab hota amplitude, M ka matlab hota modulated. Matlab amplitude mein change kiya hua wave. हम जब वेव्स को भेजते हैं, जब हम वेव्स को यूज करते हैं तो कभी हम उसके एम्पलीट्यूड में चेंजेस करते हैं और कभी हम उसकी फ्रीक्वेंसी में चेंजेस करते हैं. तो जब हम एम्पलीट्यूड में चेंजेस करते हैं, ये चेंजेस हम मशीन के हेल्प से कर सकते हैं. तो जब हम एम्पलीट्यूड में चेंजेस करते हैं, वी से सच वेव्स एज एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड वेव, मतलब हमने एम्पलीट्यूड में चेंजेस किया हुआ है. और अगर हम उसकी फ्रीक्वेंसी को कम ज्यादा करते हैं, कभी फ्रीक्वेंसी कम कर दी या ज्यादा कर दी, तो ऐसे वेव को हम फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड वेव बोलते हैं. So, आपका जो रेडियो वेव है उसका एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड बैंड जो है वो 530 किलोहर्ट्ज़ से 1710 किलोहर्ट्ज़ के बीच में एग्जिस्ट करता है. मतलब आप इस फ्रीक्वेंसी के बीच में रखकर अगर आप एम्पलीट्यूड को वेरी करोगे, दैट इज कॉल्ड एज एएम बैंड रेडियो वेव्स. और वहीं पे टीवी ट्रांसमिशन के लिए जो फ्रीक्वेंसीज यूज की जाती है रेडियो वेव्स की, वो होती है 54 मेगाहर्ट्ज़ टू 890 मेगाहर्ट्ज़, which is known as frequency modulated wave. मतलब उनकी frequency में थोड़ी बहुत ऊपर नीचे changes की गई रही, चीजें changes की गई होती है. समझ में आ रहा है what I'm trying to say? समझा? तो आपको फिलहाल इतना range याद रखने की जरूरत नहीं है. No one will ask you in exam कि what is the range of radio wave. That is not required a lot. But radio waves का application इतना याद रखो कि broadcasting के लिए, that is television का broadcasting के लिए, जो आप TV channels वगैरह देखते हो, वो सारी चीजें radio waves के हद से की जाती है कहीं ना कहीं. समझ में आया व्हाट आई सेड? समझा एवरीवन? यस. गो अहेड केदार. लोकेशन यूज्ड फॉर फ्रीक्वेंसी 1 किलोहर्ट्ज़ इक्वल्स टू 1 किलोहर्ट्ज़ इक्वल्स टू 1000 हर्ट्ज़. नो, डोंट गो फॉर नोटेशन, गो फॉर यूजेस. फर्स्ट, रेडियो वेव्स आर यूज्ड फॉर वायरलेस कम्युनिकेशन पर्पस. सेकंड,
They are used for radio broadcasting and transmission of broadcasting. It is broadcasting. Broadcasting मतलब आप लाइव देखते हो ना कहीं पर आईपीएल चल रहा है और आपके घर पे टीवी पे भी वो चीज चल रही है that is called as broadcasting. एक जगह शुरू होना और बाकी सारी जगहों पर उसको ब्रॉडकास्ट करना मतलब दिखाना. थर्ड सेलुलर फोन्स यूज रेडियो वेव्स टू ट्रांसमिट वॉइस कम्युनिकेशन इन अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी यूएचएफ बैंड. नाउ एज आई सेड रेडियो वेव्स का काम मोस्टली ब्रॉडकास्टिंग और टेलीकम्युनिकेशन के लिए किया जाता है. ओके बाय मॉड्यूलेटिंग देयर एम्पलीट्यूड अकॉर्डिंगली एंड बाय मॉड्यूलेटिंग देयर फ्रीक्वेंसीज अकॉर्डिंगली. हर चैनल का अपना अपना खुद का फ्रीक्वेंसीज होता है. हर चैनल जो वेव क्रिएट करता है प्लीज ये बात ध्यान से सुनो. लाइक इफ यू आर वॉचिंग अ जी टीवी और इफ यू आर वॉचिंग अ कार्टून नेटवर्क उनका अपना जो भी वेव्स वो आपकी टीवी पर भेज रहे हैं दे हैव अ फिक्स्ड रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी जो आप वो भेजते हैं. जैसे ही आप कोई एक चैनल दबाते हो तो वो फ्रीक्वेंसी आपकी टीवी में एंटर हो जाती है और बाकी सारी फ्रीक्वेंसीज आपकी टीवी रोक देता है. मतलब जब आप जैसे आपने रेडियो में अगर आपने कभी देखा होगा कि रेडियो में भी आप फ्रीक्वेंसी सेट करते हो कि ठीक है 93. दिस एफएम आप बोलते हो तो दैट इज द फ्रीक्वेंसी. ओके तो जिस फ्रीक्वेंसी को आप अलाउ करते हो आपकी टीवी में एंटर करने के लिए वही फ्रीक्वेंसी का चैनल आप देख पाते हो. बाकी फ्रीक्वेंसीज के चैनल्स को आपका टीवी रोक देता है. तो जब आप कोई एक नंबर कोई एक चैनल का ये टाइप करते हो व्हाटएवर वी से नंबर तो समझो आपने कार्टून नेटवर्क का नंबर टाइप किया तो कार्टून नेटवर्क की जो फ्रीक्वेंसी होगी सिर्फ वही फ्रीक्वेंसी अलाउ होगी आपके टीवी के अंदर आने के लिए. बाकी जितने भी चैनल्स होंगे उन सबकी फ्रीक्वेंसीज को रोक दिया जाएगा. समझ में आ रहा है व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? समझा? आपकी सारी चीज जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फ्रीक्वेंसी उनके एम्पलीट्यूड उनके वेवलेंथ पे चलती है. और टेलीकम्युनिकेशन के लिए मोस्टली रेडियो वेव्स का यूज किया जाता है. लेट्स मूव अहेड विद द माइक्रोवेव्स. माइक्रोवेव्स these waves were discovered by H. Hertz in 1888. Microwaves are produced by oscillator electric circuit containing a capacitor and inductor. They can be produced by special vacuum tubes. Now wait, microwaves ka bhi banane ka almost same tarika hai. Aap inductor aur capacitor ko oscillate karwa kar move karwa kar चार्जेस को एक्सेलरेट करते हो और चार्जेस जब एक्सेलरेट करके एनर्जी निकालते हैं तो वो माइक्रोवेव में रिजल्ट करते हैं. फिर मैम रेडियो वेव और माइक्रोवेव में डिफरेंस क्या है? फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस है. रेडियो वेव की फ्रीक्वेंसी माइक्रोवेव की फ्रीक्वेंसी से थोड़ी अलग होती है इसीलिए उनको माइक्रोवेव सेक्शन में डाल दिया गया. और माइक्रोवेव की फ्रीक्वेंसी चेंज होने की वजह से उसकी प्रॉपर्टीज में भी थोड़ा चेंजेस ऑब्जर्व किया गया है. गो अहेड. दे हैव दे हीट सर्टेन सब्सटेंस ऑफ व्हिच दे आर accident second they can be detected by crystal detectors. Now microwave ki radio waves se property dekho vary kar gayi thodi si frequency change hone se. radio wave kisi bhi cheez pe gir kar zyada jaldi heat produce nahi karta but microwave ka aisa funda hai ki wo jis cheez pe girega wahan par wo heat produce karna chalu kar deta hai. इवन अगर आपके पास क्रिस्टल डिटेक्टर इट इज अ टाइप ऑफ मशीन विच इज यूज्ड विच इज मेड विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ क्रिस्टल्स. सो अगर आपको पता करना है कि वहां पर माइक्रोवेव एक्जिस्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है तो आप क्रिस्टल डिटेक्टर के हेल्प से माइक्रोवेव का एग्जिस्टेंस निकाल सकते हो. गो अहेड विद द यूजेस. यूज फॉर ट्रांसमिशन ऑफ टीवी सिग्नल्स. सेकंड यूज फॉर लॉन्ग डिस्टेंस टेलीफोन कम्युनिकेशन. थर्ड माइक्रोवेव्स ओवंस आर use for cooking, use in radar system for location of distant object like ship, aeroplane, etc. Fifth, they are used in study of atomic and molecular structure. Okay, so microwaves ka use kiya jata hai for transmitting signals, telephonic communications. Aapko pata hai microwave oven aap log ghar pe use karte ho. उसके अपार्ट दे आर यूज टू चेक द एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर ऑफ द एटम. एटम के अंदर पास करके उनके मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर और एटॉमिक स्ट्रक्चर की स्टडी भी माइक्रोवेव से की जाती है. गो अहेड विद इंफ्रारेड. इंफ्रारेड
discovered by William Herschel 1800 all hot bodies are source of infrared. About 60% of solar radiation and infrared in nature. Thermocouple, thermopile, and bolometer are used to detect infrared. Wait, जितनी भी गर्म चीजें हैं, including your sun, ये सारी गर्म चीजें जो rays body से release करती है, मतलब कोई भी चीज अगर ज्यादा गर्म हो गई है तो वो गर्म होने के बाद अपने अंदर से infrared rays को release करती है. They release the infrared waves. Okay. और इंफ्रारेड वेव्स को डिटेक्ट करने के लिए थर्मोकपल, थर्मोपाइल या बोलोमीटर, दिस आर थर्मोमीटर्स, इनका यूज किया जाता है. तो 60% जो भी रेडिएशन आपकी बॉडी पे आ रहा है ना सन की तरफ से या बाकी एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट की तरफ से, वो सारे के सारे इंफ्रारेड वेव्स होते हैं. याद रखो रेडियो वेव्स आर यूज फॉर टेलीकम्युनिकेशन. माइक्रोवेव और रेडियो वेव में ये डिफरेंस है कि माइक्रोवेव थोड़ा हीटिंग क्रिएट कर देता है. इंफ्रारेड वेव्स आर दोज वेव्स विच आर क्रिएटेड बाय द हॉट बॉडीज. जो भी चीज गरम हो जाती है वो चीज इंफ्रारेड वेव्स को रिलीज करती है, इवन इंक्लूडिंग सन. सो कोई भी हॉट ऑब्जेक्ट इंफ्रारेड रेज की फ्रिक्वेंसी को रिलीज करना चालू कर देता है. आपकी कोई चीज जब लाल हो जाती है, फॉर एग्जांपल आप एक आयरन को गरम कर रहे हो, तो एक टाइम के बाद जब वो एकदम गर्म हो जाएगा तो उसके अंदर से जो हीट एनर्जी निकलेगी वो इंफ्रारेड रेज के फॉर्म में होगी. समझ में आया मैंने क्या कहा? ये गरम चीज से निकलने वाली चीज है और ऑफ कोर्स ये जिस चीज पे गिरती है उस चीज को भी गर्म कर देती है, दैट इज ऑलवेज ट्रू. बट द डिफरेंस बिटवीन माइक्रोवेव एंड इंफ्रारेड रेज आर देयर फ्रीक्वेंसीज. ये थोड़ी सी अलग फ्रीक्वेंसी की है एज कम्पेयर टू द माइक्रोवेव. और इनका जो प्रॉपर्टी है वो माइक्रोवेव, मतलब माइक्रोवेव को गर्म करने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा. इंफ्रारेड इतना ज्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस करेगा कि वो फटाफट गर्म करेगा. समझ में आया व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? क्लियर हुआ? यस. सो ये एनर्जी वाइज थोड़े स्ट्रांग होंगे, ठीक है. इसकी प्रॉपर्टीज और इसके यूजेस हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे. फिर स्टॉप किया. बाय एवरीवन, टेक केयर. बाय मैम.